अगर आपका फेवरेट पार्क अचानक से बन जाए कंस्ट्रक्शन जोन तो हो सकता है आप मुंबई में हो। दोस्तों, मुंबई से एक बड़ी खबर आ रही है। एमसीजीएम पर गैर कानूनी सड़क बनाने का इल्जाम लगा है। ये मामला है मलाड के रिक्रिएशन ग्राउंड का। लोकल रेजिडेंट्स का आरोप है कि एमसीजीएम बिना किसी परमिशन के यहाँ कंस्ट्रक्शन कर रहा है। इस पर स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन यानी एसएचआरसी ने फौरन जांच के आदेश दिए हैं। एसएचआरसी के मुताबिक ये मामला ह्यूमन राइट्स का वायोलेशन हो सकता है। एमसीजीएम ने इन इल्जामों को डिनाई किया है, लेकिन सवाल ये है कि क्या सच में ऐसा हो रहा है। अब देखना ये होगा कि इन्वेस्टिगेशन में क्या सामने आता है और क्या एमसीजीएम सच में गिल्टी पाया जाता है। मुंबई के रेजिडेंट्स के लिए ये एक बड़ा इश्यू है और हम आपको इस मामले पर लेटेस्ट अपडेट्स देते रहेंगे। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और जानिए इस कंट्रोवर्सी में आगे क्या होता है।